दोस्तों हम यहाँ पे डाइवर्टर लगाने वाले हैं, तो यहाँ पे मार्किंग कर दिया और यहाँ पे वॉल हैंग टॉयलेट सीट है वो लगेगा, देख सकते हैं ये मार्किंग किया। तो ये मार्किंग करने का कारण एक तो है कि हमारा काम जल्दी हो जाए। दूसरा दोस्तों हमारे पास ये नए लड़के हैं जो काम करने के लिए आ रहे हैं सीखने के लिए, तो उनको भी आसानी हो काम करने के लिए, तो उनको लिए भी ईजी हो और हमारा काम भी जल्दी हो जाए। मार्किंग से क्या होता है, एक तो जल्दी काम होता है, उससे बार बार देखना नहीं पड़ता, बताना नहीं पड़ता जरी कैसे निकालना है। तो यहाँ पे देखेंगे कि सबसे पहले यहाँ पे डाइवर्टर आएगा, तो ये अपना कोल्ड वाटर का लाइन हो गया, नीचे से अपना मेन लाइन आएगा, ये कोल्ड वाटर का हो गया, ऊपर डाइवर्टर के लिए शावर से लगा है, नीचे स्पाउट हो गया। और यहाँ पे देख सकते हैं ये अपना गीजर का लाइन है हॉट वाटर के लिए, जो कि यहाँ देख सकते हैं ये क्या, ये गीजर का आउटलेट यहाँ पे होगा और ये इनलेट यहाँ पे होगा हॉट वाटर का, यहाँ पे हैंड शावर के लिए और ये बेसिन के लिए आगे चला जाएगा। और हमारा इंटर जो लाइन होगा वो यहाँ से होगा, यहाँ से इंटर होगा तो नीचे जाएगा, यहाँ पे क्रॉस होगा लाइन और यहाँ पे बहुत बड़ा हैंडल वाला लगा दिया है। और ये हमने बाहर का लाइन यहाँ पे देख सकते हैं, ये आउटलेट हमारे यहाँ पे लगाया हुआ है, किया हुआ है।